हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द वीडियो। आज हमारे साथ 3 बाइक है। हम तीनों बाइक का आज एग्जॉस्ट नोट सुनाने वाले हैं। पहली बाइक R15 V3 जो कि मोस्ट पॉपुलर बाइक है, और एक है हमारे साथ एक्सट्रीम 250R जो कि हीरो की अभी न्यूली लॉन्च्ड है, और एक मेरी बाइक है पल्सर N160 जो कि बाइक ऑफ द ईयर रह चुकी है। अभी हम तीनों बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुनाने जा रहे हैं आप लोगों को। भाई पल्सर की एग्जॉस्ट नोट सुनाते हैं। ओके गाइस, तो हियर इज द भाई लोग 250R एक्सट्रीम। तो ये है 25 मॉडल। तो एंड आप लोग चेक करना, आप लोग इसका साउंड चेक करना। तो गाइस अभी यामा की पारी। तो गाइस कमेंट करके बताना कि किसका एग्जॉस्ट नोट आपको ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर दो।